ज्ञान न उपजयो पास ज्यो उदर पारों कहो नानक प्रभ बिरद पछानो तब हों पतित तारों। सतगुरु गुरु तेग बहादुर साहब सच्चे पातशाह जी महाराज हजूर दी शहादत नूं समर्पित इस गुरमत दीवान दी आप जी हाजरी भर रहे हो। सतगुरां जी दे अमृत बचना दा कीर्तन और बच्चों पासों काव्य रूप विच सिफत और सन्मान योग भाई साहब जी आप जी नो उस रूहानी जनेऊ बारे जानकारी दे रहे सन जो शरीर दे सड़न नाल सड़दा नहीं। एक बारी तन ते पैर लईए ते टुटदा नहीं। सच एवे कि उसनू किसे किस्म दी मैल भी नहीं लगदी। ओ जनेऊ चार रूहानी दैवी गुणा नाल बनदा है। हुणे दस रहे सन दया संतोख जत और सत। गुरु नानक साहब जी का शलोक पढ़िया जा रहा सी दया कपाह संतोख सूत जत गंधी सत वट एहो जनेऊ जी का खई ता पांडे कथ ना ए टुटे ना मल लगे ना ए जले न जाए धन सो मानस नानका जो गल चले पाए। आओ आप भावें साके दे संबंध विच बैठे हो दास कई सालां तों आप संगत दे दर्शन कर ली हर साल सतगुरु गुरु तेग बहादुर महाराज जी दे शहादत वाले दिनां च गुरु बख्शिश नाल हाजरी भरदा है। ते मेरे मन च सी जिथे असी इतिहास दी गल करने आ बहुत जरूरी है पर सतगुरु गुरु तेग बहादुर साहब की बोले ने उन्हां दे अमृत बचन उन्हां दी बाणी उन्हां दा इलाही जो पैगाम है मानवता वास्ते
ਉਹ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਬਦ ਬਾਣੀ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਦਰਜ ਹੈ। ਮੈਂ ਅੱਜ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਆਪ ਨਾਲ ਸਾਂਝਾ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਆਪ ਅਸੀਸ ਬਖਸ਼ੋ, ਗੁਰੂ ਬਖਸ਼ੀ, ਫਤਿਹ ਸਵੀਕਾਰ ਕਰੋ, ਅਦਬ ਸਹਿਤ ਉਚਾਰਨ ਕਰੋ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇਸ ਮ੍ਰਿਤ ਮੰਡਲ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਸਫ਼ਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਸ਼੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੋਂ ਆਰੰਭ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਉਸ ਧਰਤੀ ਤੇ ਇੱਕ ਉਹ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਅਸਥਾਨ ਹੈ ਜਿਸ ਗੁਰੂ ਜੋਤ ਨੇ ਤਕਰੀਬਨ ਅੱਧੀ ਸਦੀ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੀ ਉੱਥੇ ਵਸੇਬਾ ਵਸੋਂ ਰੱਖੀ ਹੈ। ਉਸ ਸ਼ਹਿਰ ਨੂੰ, ਉਸ ਅਸਥਾਨ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਕਾ ਮਹਿਲ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਉੱਥੇ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਨੇ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਨੇ ਔਰ ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਨਿਵਾਸ ਰੱਖਿਆ ਹੈ। ਔਰ ਉਸੇ ਅਸਥਾਨ 'ਤੇ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ ਆਗਮਨ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਬਚਪਨ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਬਤੀਤ ਹੋਇਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੁਝ ਸਮਾਂ ਕੀਰਤਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਰਹੇ ਨੇ, ਬਾਬਾ ਬਕਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਮਾਲਵਾ ਰਟਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਪੂਰਬ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਆਸਾਮ ਬੰਗਾਲ ਤੱਕ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਵਾਪਸ ਫਿਰ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਹਿਰ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਮਾਖੋਵਾਲ ਦੀ ਨਾਮ ਨਾਲ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਚੱਕ ਨਾਨਕੀ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਕਾਇਮ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਉਸੇ ਚੱਕ ਨਾਨਕੀ ਦਾ ਜੋ ਨਾਮ ਹੈ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਸ਼੍ਰੀ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਰੱਖਦੇ ਆ। ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੰਡਿਤ ਕਿਰਪਾ ਰਾਮ ਦੱਤ ਮਟਨ ਨਿਵਾਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਵਿੱਚ ਕਸ਼ਮੀਰੀ ਪੰਡਿਤ ਆ ਕੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਕੋਲ ਫਰਿਆਦ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਜਿਵੇਂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦੱਸ ਰਹੇ ਸਨ, ਉਸ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਸਾਡੇ ਧਰਮ ਨੂੰ ਖਤਰਾ ਹੈ। ਇਹ ਬੜੀ ਗਹਿਰੀ ਵਿਚਾਰ ਹੈ। ਧੱਕੇ ਨਾਲ, ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ, ਲਾਲਚ ਨਾਲ, ਭੈ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਦਾ ਧਰਮ ਕਨਵਰਟ ਕਰਾਓ, ਖਿਮਾ ਕਰਿਓ, ਅਸਲ 'ਚ ਧਰਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਸਿਆਸਤ ਦੀ ਤਾਕਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜੋੜ ਤੋੜ ਕਰਕੇ ਕਿਸੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਜੋੜ ਲੈਣਾ। ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਬੇਨਤੀ ਆਪ ਨੂੰ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਆਪਾਂ ਵੇਖਾਂਗੇ ਕਿ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ 'ਚ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਵਿਸ਼ਾਲਤਾ ਹੈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਸਿਧਾਂਤ ਵਿੱਚ। ਹੁਣ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਕਹਿਣਾ ਕੇਵਲ ਮੇਰਾ ਧਰਮ ਰਹੇ, ਸਿਰਫ ਮੇਰੀ ਬੋਲੀ ਰਹੇ, ਸਿਰਫ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਰਹੇ, ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਸੰਕੀਰਣਤਾ ਨੂੰ ਕਿਤੇ ਵੀ ਥਾਂ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। ਇਸ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅਰਜ਼ ਸੁਣਿਓ। ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪਾਠ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕੁਝ ਸ਼ਬਦ ਐਸੇ ਨੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ 'ਚ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸ਼ਬਦਾਂ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਉਚਾਰਨ ਕਰਤਾ ਉੱਤੇ ਵੀ ਤਸ਼ੱਦਦ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖਿਆਤੀ ਹੈ, ਲੋਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੰਤ ਭਗਤ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਨਮਾਨ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਹਕੂਮਤ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਰਹੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਕਿ ਇੱਕ ਇਸ ਸਮਾਜ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਭਗਤੀ ਕਰੇ ਅਤੇ ਉਹ ਬੋਲੀ ਨਾ ਬੋਲੇ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡਾ ਧਰਮ ਸਿਖਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਬੁਲਾਉਣ ਲਈ ਜੋ ਸਾਡਾ ਧਰਮ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਉਦੋਂ ਉਹਨੂੰ ਤਸੀਹੇ ਦੇਣੇ, ਉਹਨੂੰ ਮਾਰਨ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰਨਾ। ਪਰ ਸੱਚ ਇਹ ਵੇ
सिद्क वाले असली धर्मी अपना शरीर त्यागन नूं तैयार हो जाते हैं पर अपने असूल कदी नहीं त्यागते, अपना सिद्धांत कदी नहीं छड़दे खुंदे। मैं एक उदाहरण आप जी नूं देना, गुरु ग्रंथ साहिब विच भगत नामदेव जी का शब्द है, बड़ी बारी मैं अर्ज की उस शब्द विच एक तो मरी हुई गां जिंदा करन दा जिक्र किया गया, भावें अजकल कई सज्जन उहदे अपने ढंग नाल अर्थ करी जा रहे हैं, वह थोड़ा जिहा डर जांदे ने कि गां जिउंदी होगी तो गुरमत ना खत्म हो जाए, असलीयत इह उहनूं अपना भय खा रहा भी करामात हो जानी। चलो इस विषय ते कदी फिर निठ के गल करांगे, मक्खी ते मक्खी नहीं मारनी चाहीदी। गुरु ग्रंथ साहिब विच बड़े शब्द ऐसे ने जिन्हां विच जारी करामात वापरी है, गल ध्यान नाल सुनियो। गंग गुसाइण गहर गंभीर, जंजीर बांध कर खरे कबीर, मन ना डिगे तन काहे को डराए, चरण कमल चित रहो समाए, गंगा की लहर मेरी टुटी जंजीर। एक उन्हां दा शब्द है, पुजा बांध पिला कर डारियो, हस्ती क्रोप मूंड में मारियो, हस्त भाग कै चीसा मारे, इया मूर्त कै खौं बलिहार है। यह भी शब्द कबीर साहब का है। मैं सिर्फ एक बेनती कर लगा कि भगत नामदेव जी नूं इसे करके तसीहे दिते गए कि तुहाडी जबान ते राम नहीं चाहीदा, ते यह मेरी बेनती ते मैं फिरका प्रस्ती च नहीं बोल रहा। उस वक्त जनेऊ नूं लोड़ सी, कोई बांह पकड़न वाला नहीं सी, ते गुरु तेग बहादुर साहब ने बांह पकड़ी, ते अज भी कोई बहु गिनती दे जोर नाल हकूमत दे जोर नाल घट गिनती दा धर्म तब्दील करना चाहे, सच एवे कि गुरमुख उस दा भी विरोध कर दिए, गुरमुख उस गुरमत उस नूं भी प्रवान नहीं करेगी। इस नूं फिर बेनती नूं सुनियो, मैं आप नूं अर्ज कर लगा। उत्थे गली सिर्फ उत्थे सतगुरां ने यह कहा है कि तिलक जन्यू राखा प्रभ ताका कीनो बडो कलू में साका, पर उहदे नाल एक शब्द वरत्या धर्म खेत साका जिन किया। धर्म शब्द बहुत गहरा है, बहुत डूंगा है, पर मैं आपनूं बेनती कर लगा, ताकत नाल लालच नाल डरा के किसी के धर्म नूं तब्दील करना गुरमति नूं कदाचित स्वीकार नहीं करदी। खालसा जी, जिन्हां वीरां ने भैणां ने अमृत पान किया है उन्हां नूं इस गल की जानकारी, जिन्हां नहीं अमृत छकिया शायद उन्हां नूं तां इस चीज़ का पता भी नहीं होना। जदों खंडे बाटे पौल तैयार की जाती है, आपनू पता होना है कि पांच प्यारे साहब जिन्हां अमृत छकिया, तो एक गुरु का ग्रंथी साहब तो एक पहरेदार, सत ने ना जी, उंज एक पहरेदार अजकल बाहर भी खड़ा कर देंदे कई थावां ते, पर अंदर सत गुरु साहब दा ग्रंथी साहब पांच प्यारे साहब ते गुरमुखो अंदर पहरेदार। जदों अमृत संचार हुंदा यह संगत सामने नहीं हुंदा, पर दसन च कोई गुरेज नहीं, जिहड़े अमृत अभिलाखी ने वह बाहर ने, अंदर की हुंदा अमृत छकाण वाले सत जिहड़े गुरसिख ने उहनां दी सुधाई की जाती। उन्हां दी सुधाई किवें हुंदी है उत्थे कोई नहीं होर, पर मैं तां इह बेनती कर लगा भी सानू पता होवे मर्यादा किन्नी सुची पवित्र है। उस वक्त एक सिंह जिहड़ा वह गुरु ग्रंथ साहिब दी ताबिया बैठ जांदा है, ते फिर एक एक सिंह मत्था टेकदा जिन्हां ने अमृत संचार विच शमूलियत करनी है, ते हजूर दी ताबिया बैठा सिख पुछदा वो गुरमुख कि कोई बज्जर करै तां नहीं कीते चारां चों, तुसीं नितनेम करदे हो, तुसीं दसवंध कढ़दे हो, तुसीं गुरु ग्रंथ साहिब तो बिना किसी होर नूं इष्ट तां नहीं मानदे। वो सारियां गुरमत दियां गल्लां जदों पुछ के अगों सीस झुकाई जांदा ते फिर वो गुरमुख कहिंदे ने मत्था टेक नमस्कार करदा, उहदी सुधाई हो जांदी है। याद रखियो उही पंज प्यारे भावें शाम नूं फिर अमृत संचार करन पर मर्यादा की पालना करते हुए सुधाई फिर की जाती है। इहदा मतलब इन्ने वक्फे विच भी कोई भुल जां कोई गलती ना होगी होवे। उस तो बाद संगत आउंदी है, पंजां प्यारियां चों जथेदार चुने जांदे, उस संगत नूं मुखातब करके कहिंदे ने
कि साध संगत जी कि आप विचों कोई बंदा डरदा किसी भय अधीन तो अमृत छकन नहीं आया, किसी लालच अधीन अमृत छकन तो नहीं आया, किसी ने दबा के जां धक्के नाल तां तुहानूं नहीं भेजिया। वो सारियां गल्लां पुछदे ने ते मैं नाल ही कहिंदे ने जे कोई डरदा होया भय विच जां लालच नाल आया है, अजे असी शुरुआत नहीं कीती, उदू बाद अरदास हुंदी है, दरवाजे खुले ने, वह बाहर जा सकदा है, क्योंकि इस धर्म विच दाखला उन्नू मिलदा है जिहड़ा दिलों प्यार करदा है ते सिर अपनी तली उत्ते रख के आउंदा है। धर्म प्रेम है, मजबूरी नहीं। हुण मैं सिर्फ एक बेनती करांगा, यह भी तो तसीहे ही सी ना, सुल्तान पूछे सुनबे नामा, देखूं राम तुम्हारे कामा, नामा सुन सुल्ताने बादला, देखूं तेरा हर बीठला, बिस्मिल गऊ दियो जवाए, नातुर गर्दन मारू उठाए, बादशाह ऐसी क्यों होए, बिस्मिल किया ना जीवे कोए। अगे फिर कहने मेरा किया कछू ना होए, कर है राम होए कैसोए। उत्थे एक बेनती है, उन्हां दी रसना तो शब्द निकलदा राम बीठुल, पर ताकत वाला कह रहा कि तुसी राम मत बोलो, तुसी खुदा बोलो, कलमा पढ़ो, जो सी कहने ओ बोलो। महाराज जी ने उत्थे फिर बचन कहा, रुदन करै नामे की माए, भगत नामदेव जी की माता जी रुदन कर रहे ने, रो रही है मोह ममता च बजी, ते अपने पुत्र नू देखिया उहदे हथ हथ कड़ियां नाल बजे ने, पैरां विच बेड़ियां पाईयां ने, ते माई ये शब्द कह रही, रुदन करे नामे की माए, छोड़ राम की ना भजै खुदा है, तू राम छोड़ ते अपनी जबान तो खुदा बोल दे, अल्लाह अकबर बोल दे। अगो महापुरख का उत्तर की है, एक है धर्म की दृढ़ता। और याद रखियो, मैं फिर शब्द रिपीट कर लगा, खुदा शब्द बोल राम त्याग दे, दूजे पासे दृढ़ बंदा मां का तरला भी सुन के अगो बचन कहिंदे, ना हूं तेरा पूंगड़ा ना तू मेरी माए, पिंड परै तो खरगुन गाए। उत्थे शब्द ने, पावों बेड़ी हाथों ताल, नामा गावे गुण गोपाल। मैं सिर्फ एक बेनती की, गुरु ग्रंथ साहब की बाणी विच बड़े प्रमाण ने, जिदे विच हकूमत वाला जोर वाला धक्के ना चाहता है कि ते सिर मेरे धर्म का बोलबाला होवे, गुरु साहब इस संकीर्णता नूं बिल्कुल नहीं स्वीकारदे। जिवें भाई साहब कह रहे सन, महाराज ने तां जनेऊ कह दिता, खई तां पांडे घत जे ते को रूहानी है, पर दूजे पासे जदों बाहर मुखी चिन्ह धक्के नाल जोर नाल जबरदस्ती कोई उतारना चाहे, सच ए वे गुरु तेग बहादुर अपना सीस भी दिल्ली दे बादशाह दे सिर विच बन देंदे। ठीक करा, उन्हां दे जदों असीं दर्शन करने आ, मैं जिहड़ी अर्ज करनी है कि गुरु तेग बहादुर साहब जी की जिहड़ी बाणी है, थोड़ा जिहा इस पासे मैं अज प्रभजीत वीर जी नूं कहा, मेरा दिल करदा है भी संध्या की कथा विच भी असी साके की कथा करांगे जिद्दन खे, पर गुरमुखो गुरु तेग बहादुर की जिंदगी दो शब्दों विच है, सिमरन तो लैके शहादत तक का नाम गुरु तेग बहादुर साहब का जीवन है। उन्हां दी शुरुआत सिमरन तो है। मैं एक बार बेनती की सी, दुनिया तो बहुत मारी जी औरंगजेब ने, बड़े लोग उन्हें कतल किए, पर जदों इबादत वाले का खून धरती दे विच डुल धरती ते डुलदा है, उहदा खून फिर मिटदा नहीं, सच्ची मुची वह पाप दे राज दियां जड़ां पट के चला जांदा है, पाप का जिहड़ा राज है उहदी जड़ पट दिंदा है। एक होर बेनती करा, सिमरन भी एकाग्रता तो बिना नहीं हो सकता, खब्बे सज्जे मन जाए तो कितने सिमरन कौन है, पूर्ण एकाग्रता होवे ते सिमरन दा रस बनदा है, ते गुरमुखो जदों पूर्ण एकाग्रता होवे शहादत भी उदों पाई जांदी है, जिहड़ा मन डको डोले खांदा होवे उह कदी अडोल नहीं रह सकदा। फिर रिपीट मैं कर देना, अडोल मन ही सिमरन च टिक रहा है ते अडोल मन ही शहादत दा जाम पींदा है। गुरु तेग बहादुर साहिब सच्चे पातशाह सन 1664 तो लैके सन 1675 तक गुरता गद्दी ते विराजमान रहे।
आप सब नू पता है इसे दिल्ली की धरती थी सतगुरु गुरु हरकृष्ण साहब जी ने अपनी मुबारक रसना तो बोल कहे सन बाबा बसै ग्राम बकाले। जदों सतगुरु जी ने अपना चोला त्यागन लगे गुरु हरकृष्ण साहब सच्चे पातशाह उन्होंने अपने मुख तो शब्द कहे बाबा इहदा मतलब साढ़े बाबा जी ते रिश्ते विच भी बाबा जी लगते ने। फिर बेनती है क्योंकि थोड़ा जा मैनू कह देना गुरु हरकृष्ण साहब जी उन्होंने पिता धन गुरु हर राय साहब जी ने धन गुरु हर राय साहब जी के पिता बाबा गुरदित्ता जी ने बाबा गुरदित्ता जी ते गुरु तेग बहादुर सके भरा ने इसे करके शब्द बाबा वरत्या कि सतगुरु गुरु हरकृष्ण साहब जी दे दादा बाबा गुरदित्ता जी ने ते अपने घर असी बाबे दे भरा नू बाबा ही कहने दादा ही कहने यही कारण कि गुरु गोबिंद सिंह महाराज गुरु हरकृष्ण साहब महाराज जी दे चाचे लगते आ जे खून दे रिश्ते आपां देखिए तां। पर इस दिल्ली दी धरती ते शब्द वरत्या बाबा बसै ग्राम बकाले बन गुर संगत सकल संभाले। 11 साल गुरु तेग बहादुर मैं मखीने दिन नहीं गिन रहा 11 साल गुरियाई ते उन्हां बख्शिश कीती है 1664 तो लैके 11 नवंबर 1675 शहीद होंदे ने। उस तो 2 दिन पहला कहा जांदा गुरियाई दा जिक्र करने इहदा मतलब कि 11 साल 45 साल की उम्र है जिस वक्त गुरु तेग बहादुर साहब के घर माता गुजरी जी की कुख तो गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी का आगमन हुंदा है 54 साल की उम्र है जदों गुरु तेग बहादुर सच्चे पातशाह महाराज शहादत का जाम पी जाते हैं। इन्हां 11 सालों विच उन्होंने अपनी रसना तो जो रब्बी बोल उचारण किए वो श्री गुरु ग्रंथ साहब की पवित्र बाणी विच 15 रागों विच हजूर ने दर्ज किए। आप जी थोड़ा जा गुरमुखो टिका बनायो। मैं पिछले साल सीसगंज साहब कथा कर दिया आपां 4 शब्दों की कथा की 3 दिनों च राग जय जावंती ते मेरी इच्छा सी मैं गुरु साहब की हजूरी च वेखो इनू खौमे नाल नहीं जोड़ना भी मैं बाणी पढ़ रहा मैं इस करके गुरु तेग बहादुर साहब जी के 4 शब्दों की कथा की उत्थे मैं अरदास की सच्चे पातशाह जेड़े शब्द असी 4 किते ने ये तुसी रोज का मेरा नितनेम क्यों नहीं बना देंदे। ये सच्चे पातशाह जेड़े शलोक पढ़ने आ ये रोज का नितनेम क्यों नहीं बना देंदे। सच्ची मुची गुरु तेग बहादुर साहब ने झोली च दात पा दी। मैं आप नू जेड़ी अर्ज कर लगा मैं साखी सुना देंगा साखी सुनानी बहुत जरूरी है पर मेरी एक बेनती जे गुरमुखो गुरु तेग बहादुर साहब दे सीने नल सीना ला के जे असीस लैनी है ते उन्हां दा सीना उन्हां दे शब्द ने उन्हां दी बाणी है जिन्हों असी कहने बाबा सतगुरां ने गुरु रामदास जी ने फरमाया बाणी गुरु गुरु है बाणी विच बाणी अमृत सारे गुर बाणी कह सेवक जन माने प्रताख गुरु निस्तारे। हुणे आपां भाई साहब भी कह रहे सन असी मैं भी कथा करांगा जी महाराज जी ने आने वाले दिनों च इत्थे शहादत होई जिहड़ी हर साल करने आ इत्थे धड़ दा संस्कार होया शीस दा संस्कार आनंदपुर साहब होया पर गुरु तेग बहादुर इस सारे वरतारे तो पहला अपनी रसना तो कहिंदे आ हर चीज चली जाएगी पर नाम रहो साधु रहो। वो किहड़ी ताकत जिन्हें कदी नहीं जाना परमेश्वर का नाम रहेगा वाहगुरु जी के नाम नू जपन वाले साधु जन रहेगा गुरु समर्थ रहेगा जिस गोबिंद का नाम जपने उन्हें सदा रहना है। पर महाराज कहते ने नाम रहो साधु रहो रहो गुरु गोबिंद। अगली गल कमाई वाली है हुण अर्थ तां मैं भी कर देंगे जी नाम रहेगा साधु रहेगा गुरु रहना गोबिंद रहना। पर महाराज कहते ने कहो नानक ए जगत में किन जपियो गुरमंत्र। जिस किसी ने गुरु का मंत्र जपया है उसनू समझ पाएगी। हुण गुरु तेग बहादुर साहब सच्चे पातशाह
उन्होंने अपनी मुबारक रसना तो 11 सालों में 59 शब्द उच्चारण किए जो गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी के 15 रागों के दर्ज ने। इहदी कथा वैसे पीटीसी ते हो चुकी है, जिहड़े रोज़ रूटीन सुनते हो शब्दों की कथा आपां कीती, श्लोकों की कोविड घर विच बैठ के आपां करदे रहे। हुण वो जिहड़े 59 शब्द ने उस तो इलावा 15 रागों च ते राग जयजावंती सिर्फ गुरु तेग बहादुर साहब ने बाणी उच्चारण की। उस तो इलावा गुरु साहब के 57 श्लोक ने जिन्हों असी आम तौर पर कह दें जी भोग के श्लोक, यह अर्थ हुंदा है कि समाप्ति के श्लोक ने। एक गल होर अर्ज है साध संगत जी, श्री गुरु ग्रंथ जो मैं बेनती कर रहा जिनी कु सोझी उन्नी दावा नहीं, क्योंकि गुरु का पारा वार किसी ने पा लेना जी। हुण जपजी साहब का असी पाठ करने हैं ते जपजी साहब का विस्तार है गुरु ग्रंथ साहब जी, यही सारे कहने हैं कि जपजी साहब का विस्तार है, व्याख्या है पूरा गुरु ग्रंथ साहब जी। तो जे कोई पूछे भी गुरु ग्रंथ साहब का निचोड़, दास कई बार कहता गुरु तेग बहादुर साहब के श्लोक पढ़ लो, ये गुरु ग्रंथ साहब का निचोड़ है। महाराज जी दस रहे ये निचोड़ है हजूर का, एक शब्द है, शब्द तुहानू चेते होना, मैं आरंभक तुका लै रहा वा। एक पासे प्रभु प्रीत है, दूजे पासे जगत की प्रीत है। जिहड़ी प्रभु प्रीत है गुरु साहब उत्ते बख्शिश कर रहे आ। हजूर ने फरमाया रे मन सोठ महला नौवां, रे मन राम स्यों कर प्रीत। बड़े लफ्ज सौखे ने, ज्यादा गुरुदेव ने खिंदी वरती है। रे मन राम स्यों कर प्रीत, सरविन गोबिंद गुण सुनो अर गाओ रसना गीत रहाओ, कर साध संगत सिमर माधो हो है पतत पुनीत। महाराज शब्द वरत रहे, शुरुआत इतों करते हैं रे मन, यदा अपने आप को संबोधन करते ने हे मेरे मन, जे जिंदगी विच किते मंजिल ते पहुँच नहीं तो फिर तू परमेश्वर दे नाम नू प्यार कर, उनू प्रीत कर। सुनियो रे मन राम स्यों कर प्रीत, प्रभु नू जो सब थावां ते रमिया है उनू प्यार कर। रे मन राम स्यों कर प्रीत, सरवण गोबिंद गुण सुनो अर गाओ रसना गीत। किवें प्रीत कर? महाराज कहिंदे कन्नां दे नाल परमेश्वर दी सिबत सलाह दा कीर्तन सुन, उस दे गुण सुन ते अपनी रसना दे नाल परमात्मा दे गीत गा। दो गल्लां कहियां, इहदा मतलब इहनू प्रैक्टिकल आपां कमाईए ना, कर साध संगत सिमर माधो हो है पतस पतत पुनीत। हजूर शब्द वरत रहे, काल ब्याल ज्यों परयो डोले मुख पसारे मीत, आज काल पुन तोहे ग्रस है समझ राखो चीत, कह नानक राम भज ले जात अवसर बीत। ये शब्द कह सतगुरां दा, ते मेरी इच्छा सी मैं इहदे अर्थ आप नाल सांझे कर सकां। इत्थे लफ्ज गुरदेव ने दूजे नूं नहीं कहा। एक गल होर, मैं जदों असी कथा करने असी जिन्ने भी हाँ मैं विच ही हाँ जी, सुभाव भाग्य तुसी आ करो तुसी आ करो, कौम इधर गई, मैं कहना गुरु तेग बहादुर सच्चे पातशाह असी तुहाडी बाणी चो यही सिख लीए, वो दूजे नूं कहन दी बजाय अपने मन तो शुरू कर दे। ध्यान नाल देखियो, दूजे नूं कहन दी बजाय कि तुसी प्यार करो। मैनूं याद है गुरु हरगोबिंद साहिब महाराज जी का एक सिख होया जी, ते सतगुरां ने एक दिन कहा भाई गुरसिखां नूं कह दिओ भी जंगल चो लकड़ां वढ के लियाउण लंगर लई, सिखां नूं कह दिओ। ओ जी किन्ने दिन दिसे ही नहीं। महाराज एक दिन पुछदे नूं सिंह दिस, ओ सिख नहीं नजर आउंदा जिन्हों कहा सी। जदों पता कीता ते उत्तर मिलिया, महाराज वह तो जंगल च लकड़ी वड्डी जांदा कई दिनों दियां आराम करदा है। फिर महाराज जी ने कोल बुला लिया, कहन लगे भाई सिखा तेनू यही कहा सी भी सिखा नूं क्यों जंगल विच्चों लकड़ां वढ लियाउण। अगो हथ जोड़ के कहिंदा सतगुरु पहला मैं सिख बन दा यतन करन लगा। फिर सुनियो सिखा नूं कहा है ना ते मैं सिख बनना चाहना। गुरमुखो सच्ची जे
जे किते प्रचार विच हालांकि कथा कर दिया सानू बोलना पैंदा इस तरह करो इस तरह करो, हुण मन कहिंदा नहीं करो ना कहिए करिए कहिए आपां करिए। गुरु तेग बहादुर साहब वचन कह रहा रे मन ऐ मेरे मन, देखो उन्होंने शब्द जदों आप जी पढ़ोगे उंज वैसे यतन करो, अजे चार पांच दिन रहिंदे आ ना जी उह नाल शब्द ने ना ते पांच पांच छे छे शब्द और दस दस शब्द रोज पढ़ लीए, जिदन महाराज जी शहादत हो उदी देर तक सारी बाणी का पाठ हो जाए। सतगुरु मन नू अपने नू संबोधन कर रहे, मन रे कहां भयो तै बौरा, एन औद कटै नी जाने भयो लोभ संघोरा। मन नू क्या, मन रे कौन कुमाता लीनी, पर दारा निंदिया रस रचियो राम भगत ने कीनी। जाग लेहो रे मना जाग लेहो, कहां गाफिल सोया, किन्ने शब्द सतगुरु इस वरत रहे। हुण इत्थे भी कह रहा रे मन हे मेरे मना राम स्यों कर प्रीत, मैं राम शब्द दे अर्थ कर रहा रमिया होया, जो सारियां थावां ते रमे कोई पार ब्रह्म परमेश्वर ने तुसी ओनू प्रीत करो। महाराज जी किवें करिए, कहन लगे कन्ना नाल उन्हां दे गुण सुनो ते रसना दे नाल उन्हां नू गाना शुरू कर दिओ। इहदा मतलब कीर्तन करो ते कीर्तन सुनो, इस नाल परमात्मा नाल साडी प्रीत बनेगी। रे मन राम स्यों कर प्रीत, सरवण गोबिंद गुण सुनो और गाओ रसना गीत। थोड़ा जिहा आप जी ध्यान दिया जे, खिच कोई बंदा ऐसा नहीं जिच खिच नहीं। मैं दो दिन यही कथा करनी है इत्थे भी ते कल नू पटेल नगर भी। असीं जिन्ने बैठे हाँ परमेश्वर ने हर एक दे अंदर खिच खिच लो भी समझने हैं जी, किसी दे प्रति लगा पैदा किया है। होर सौखा कह दे कला अपने ही छड़ो, आ जिन्हें रब ने टेढ़ियां मेढ़ियां जूना पैदा कीतियां लगाव तो उन्हां विच भी पैदा कर दिता जी। गुरबाणी विच कई जीवां दा जिक्र आउंदा है, आ जिवें दीवा बलदा है ते भंबट जिहड़ा पतंगा कह लो परवाना कह लो उहनूं किहड़ी किसी ने सिख्या दित्ती जी, वह जिदन का बनया उदन का अग सड़ के मरी जा रहा है। बाणी ने शब्द वरते, कमल का फुल खिड़दा है ते भवरे नू किसे समझाया किसे सिख्या दित्ती, वह उदन दी उहदी नसल जिहड़ी है कमल दे फुल्लां दे विच आ के भुल जांदी है शाम पैण वाली है। कमल फुल दीआं पंखड़ियां समेटियां जांदियां ने ते भवरे दी विच मौत हो जांदी। इह खिच किन्ने पैदा कीती, खंड दा रंग चिट्टा है ते लूण भी ते चिट्टे रंग दा है ना। खंड दे रंग नू छड्डो तुसी, खंड दी तसीर कीड़ी उहदे वल खिच्ची आउंदी है, उहदे कोल लूण दा ढेर पाया होवे चेते रखियो कीड़ी लूण वाले पासे नहीं जांदी। उह कौन है जिन्हें इस निक्के जिहे कीड़े दे विच इहदे दिमाग विच भी खिच पा दित्ती भी इहदा ध्यान मिठास वाले पासे है। उंज जे असीं आ ना जी, ये तो विचारियां नू एक एक खिच है, साढ़े तो कल्ले शरीर विच पता नहीं किन्नियां कु ने। थोड़ा जा आप गुरमुखो ध्यान दिया जी, मैनू पता है जदों नरोल बाणी की कथा करना ना जी, मैं होमे च नहीं कहिंदा, साखी मैनू दस देंदे आ भी भाई साहब फलाण पिछले साल आ साखी सुनाई। बहुत घट ने जिहड़े कहण भाई साहब पिछले साल कथा विच बाणी का आ प्रमाण सुनाया, क्योंकि गुरबाणी तो चेते रहेगी जे खुद गुरबाणी का अभ्यास करांगे, तो जे खुद आपां सहज पाठ करांगे, फिर गुरु ग्रंथ साहिब जे शब्द नूं मुहब्बत करांगे। हजूर सच्चे पातशाह महाराज उन्हां कहा भी हर जीव अंदर खिच पैदा कीती, वह कौन है जिहदे बारे महाराज ने कहा मृग मीन भृंग पतंग कुंचर एक दोख विनाश, पर भावें वह दोख है पर खिच तां है ना। मृग नूं कन्नां दी, भवरे नू नक दी, सच एवे भंबट नू अखां दी, मच्छी नू आ जीव दी, उन्हां परमात्मा ने उन्हां जीवां विच खिच पैदा कीती। गुरु साहिब कहिंदे तेरियां कन्न ते तेरी जीव दो ते गल कर लगी शुरू, इत्थे महाराज तीजी नहीं गल कर रहे। कहिंदे कन्नां नाल गोबिंद दे गुण सुन ते रसना नाल तू गा, सच एवे महाराज गुरु तेग बहादुर साहब जे नू प्रैक्टिकल असी कमा लीए। फिर सुनियो रे मन राम स्यों कर प्रीत, सरवण गोबिंद गुण सुनो और गाओ रसना गीत। महाराज
जे कन्ना नाल मैं शब्द बाणी प्रभु दे नाम सिमरन कीर्तन सुनना ते जीव नाल मैं गाउणा शुरू कर दिया नाम जपन लग पवां इहदा फल की मिलेगा। गुरु तेग बहादुर साहिब बचन कर दिया सिखा तू इस तरह राम नू प्रभु नू प्रीत कर तेनू लिख के दे देना को कदी जमा दे घर नू नहीं जाएगा तेरा जमा वाला फंदा कटिया जाऊगा। फिर बेनती है असी पढ़ने जेवा गुण गोबिंद भजो इस श्लोकों विच है रेमन राम सिंह कर प्रीत सरवन गोबिंद गुण सुनो अर गाओ रसना गीत हजूर कह रहे जेवा गुण गोबिंद भजो करन सुनो हर नाम कहो नानक सुन रे मना परह ना जम कह ताम। तू जमा दे ताम नहीं जाएगा सिर्फ दो गल्लां ते कर लै एक जबान तो बोल ते कन्ना नाल सुन। फिर अर्ज जे सुनियो गुरमुखो उंज इत्थे वैसे महाराज ने ना जी मैं चलो पहला कह दिता जेवा गुण गोबिंद भजो एक ये भी पर इत्थे जिहड़ा कह रेमन राम सिंह कर प्रीत सरवन गोबिंद गुण सुनो इहदा मतलब पहला ये प्रैक्टिकल कर तू सुन क्योंकि सुन तो बिना बोलन की जाच नहीं आती। आ बच्चा बोलता है सुन के बोलता है ना हालांकि जिसम पंजां तत्तां दा है पर साढ़े बच्चे पंजाबी बोलणगे कोई हिंदी बोलेगा जे कोई फ्रेंच घर विच पैदा होया है माँ बाप स्पैनिश ने वह स्पैनिश बोलणगे पर वह तां बोलदे आ पहला सुनदे आ। इत्थे थोड़ी जी एक मेरी बेनती ध्यान नाल सुनियो मैं लफज बहुत मारे ने गहरा कह दिता क्योंकि बंदे नू बोलन दी आदत ज्यादा है सुन दी बड़ी घट है। मैं सिर्फ दुनियावी गल कर लगा इनू रूहानियत नाल ना केवल जोड़ियो सची मुची बंदा ज्यादा सुनाना चाहता सुनना नहीं चाहता। एक बारी एक विद्वान पुरश दे मैं बचन सांझे कीते सन कि परमात्मा ने ना एक कन्न दो दिते आ ते बोलन वाला मूँह जीव एक दिती है। एक किताब सी बहुत ज्यादा उदा उलथा होया जी मेरा दागिस्तान हमजा तोब सी कोई चलो वाहगुरु रशियन राइटर सी उहदे विच उह गल कहिंदा है उह कहिंदा है देखो इंसान नूं दो कन दिते ने जीव एक दिती है इहदा मतलब इह बंदिया सुनिया दो वारी कर ते बोलिया एक वारी कर कहे एक सुन ले जब इंसान दो के हक ने जुबान एक दी कान दो। फिर लब सुनियो कहे एक एक वारी कहे कहे एक सुन ले जब इंसान दो के हक ने जुबान एक दी कान दो। तू सुन पहला इत्थे गुरु जी ने कहा पहला सुन क्योंकि सुनन नाल ही बोलन दी जांच आएगी। उंज वैसे सच ये भी बाणी ये भी कह रही है तू बोल बोलेगा ते अंदरों सुन दी जा जाएगी। फिर अर्ज इत्थे गुरु साहब कहिंदे हे मेरे मन तू परमात्मा नू प्रीत कर। उंज तां प्रीत इस शरीर विच किसे ना किसे दे प्रति जरूर है पर गुरमुखो गुरु ग्रंथ साहब दी बाणी विच मैं अर्ज करना कि सच ए वे गुरु ग्रंथ साहब विच सब तो पहली जिहड़ी दात वाहगुरु जी तो मंगी गई ना वह प्यार दी मंगी गई है। सब तो पहली दात वो जपजी साहब की चौथी पौड़ी है उस विच हजूर का एक बचन है साचा साहिब साच नाए पाख्या पाओ अपार। आप सारे पाठ करने का वाहगुरु जी सच ने उन्हों का नाम सच है उन्हों की पाख्या उन्हों की बोली की है उन्हों की बोली सुधा प्रेम है प्यार है। साचा साहिब साच नाए पाख्या पाओ अपार आख है मंग है देह दे आखने आ मंगने असी कहने वाहगुरु जी सू दियो दात करे दात आर फिर के अगै रखी है। हुण सब तो पहली ये दात मंगी भी सानू ए दात दियो कि मालक जी तुहाडे अगे केड़ी चीज रखीए कि जिहदे नाल तेरे दरबार दे दर्शन होण की जबान तो बोलीए जिहदे नाल तुसी सानू प्यार करन लग पवो। सुनियो शब्द इस नूं साचा साहिब साच नाए पाख्या पाओ अपार आखें मंगें देह दे दात करे दातार फिर के अगै रखीए जित दिसै दरबार मोह के बोलन बोलीए जित सुन तरे प्यार। थोड़ा जिहा इस गल नूं ध्यान नाल फिर सुनियो जी
हुण शब्द ते चल रहा रे मन राम स्यों कर प्रीत, मेरे मन तू प्यार कर। ते गुरु नानक साहिब महाराज जी बख्शिश कर रहे हैं भी मुख तो की बोल बोला जिद नाल वाहगुरु मैनू प्यार करे। ये फिर दो तुकां गुरमुखो सुनियो, रे मन राम स्यों कर प्रीत। दूजे पासे महाराज कह रहे जित सुन धरे प्यार। मैं परसों फगवाड़े सी उत्थे भी एक यही अर्ज की इस पौड़ी के संबंध में जिनी कुछ समझ आए जी कि उंज क्या रह जा मना तू प्यार कर, पर सब तो पहला क्या वाहगुरु जी जे प्यार करे, क्योंकि साढ़े प्यार नू किते दुनिया की वासना का कोई धक्का एक झटके नाल तोड़ ना दे, पर वाहगुरु जो प्यार कर लग पे दुनिया की कोई ताकत उसकी मुहब्बत नू तोड़ नहीं सकती। इस नू थोड़ा जा इउं समझिए, असी ये शब्द वरतने हैं जी कि गुरु साहब की उंगल पकड़ के चलीए। हाँ जी, आम कहा जाता है कि उंगल पकड़ के, गुरमुखो जदों आप उंगल पकड़ने हाँ उंगल जिस दी है वह समर्थ है, जिसने पकड़ी हुई वो पंजे विच इन्नी ताकत नहीं कि सदा घुट के पकड़ सके। उंगल च वाहगुरु जी गुरु की उंगल पकड़ के चलीए, असी पंजाबी शब्द वरत रहे हैं, उन्हें तो उंगल पकड़ा दिती, पर पकड़न वाले बच्चे दियां पंजे विच उंगलां दी पकड़ कमजोर है, धक्का वजद कई बार पंजा छुट जाता है। तो जे वाहगुरु जी घुट के बांह पकड़ लैन तो फिर अर्ज है, जे वह पकड़ के पकड़ लैन जिन्हें मर्जी धक्के वजी जन याद रखियो वह पकड़ कभी टुटती नहीं होंगी, छुटती नहीं होंगी। गुरु साहब इतने शब्द वरत रहे कि मन तू प्यार कर। गुरमुखो जिहड़ा प्यार है एक पासे संसार की प्रीत है, एक पासे करतार की प्रीत है। एक चलो इन थोड़ा जा होर सौखा समझने वास्ते एक भाई साहब का बचन हुंदा, चंद चकोर प्रीत है लै तार निहाले, चकवी सूरज खेत है मिल होन सिखाले, न्यू कवल जल जानिए खिड़ मूह विखाले, मोर बबीए बोल दे वेख बदल काले, नार पतार प्यार है मां पुत संभाले, पीर मुरीदा पिर हड़ी ओ निभ है नाले। चलो आपने नाल पौड़ी पढ़ी, इस 27वीं वार की चौथी पौड़ी है भाई गुरदास साहब जी की पढ़ ली, पर यह बड़ी रमज भरी है। सुनो इस गल नू, चंद चकोर प्रीत है लाए तार निखाले। सुनियो इस नू कि चंद्रमा नू प्रीत कर दिए चकोर, लाए तार दा अर्थ है दोनों अखां खोल के टिक टिकी, एक एक तार ऐ अखां चमकदी नहीं, एक टिक चंद्रमा नू देखदी है। पर चंद्रमा तो नहीं इस तरह देखता चकोर नू करदा प्यार जिवें चकोर करदी है। यह प्रीत एक अंगी है भाई साहब एदे विच्चों दस दे पए ने गुरु की प्रीत ऐसी नहीं। फिर सुनियो, चंद चकोर प्रीत है लाए तार निखाले, चंद्रमा नाल चकोर नू प्रीत है पर वह ध्यान नाल वेख रही है, चकोर चंद्रमा तो बिना नहीं रह सकती। पर गुरमुखो याद रखियो चंद्रमा नू कोई मुथाजी नहीं, चकोर नाम ही होवे उन्हें तां वी कायम रहना है। एक पासर प्यार है ना, चंद चकोर प्रीत है लै तार निखाले, चकवी सूरज खेत है मिल होन सिखाले। जदों सूरज अस्त हुंदा चकवी ते चकवे दा दोनों का विछोड़ा पै जांदा, पर जदों सूरज चढ़द इन्हों दोनों का मिलाप हो जाता है। चकवी ते चकवा सूरज तो बिना तड़पते ने, पर सूरज ने की परवाह जी, ना चकवी चकवा हो सूरज ने फिर भी कायम रहना है। मेरी बेनती समझ गया ना जी मैं करनी चाहना गल कि चकोर नू लोड़ है चंद्रमा की, चंद्रमा नू की लोड़ है जी चकोर की, सूरज की लोड़ चकवी ते चकवे नू है। पर याद रखियो सूरज नू की लोड़ है चकवी ते चकवे की। फिर अर्ज है कि चंद चकोर प्रीत है लै तार निखाले, चकवी सूरज खेत कह मिल होन सुखाले, न्यो कवल जल जानिए खिड़ मूह विखाले। पानी है ते कमल का फुल खिड़दा है। गुरमुखो फिर सुनियो, पानी ना होवे कमल मर जांदा है, ते जे पानी विच कमल ना होवेगा ते पानी नू की परवाह जी। मैं फिर रिपीट करा,
कमल पानी तो बिना नहीं जी सकता, पर पानी की खोंद नू कोई परवाह नहीं। जे कमल का फुल ना भी उगेगा सरोवर का पानी फिर भी कायम रहना है। न्यो कबल जल जानिए खिड़ मूह बखाले, मोर बबीघे बोल दे वेख बदल काले। कालिया घटावा चढ़न मोर पहला पाउंदे ने, बबीए बोलदे ने, पर गुरमुखो घटा कदी कदर जानदी। वह कहिंदी बोली जाओ इक्को दम वह हवा आउंदी घटा चली जाती। अगे नार पतार प्यार है, इस्त्री दा नार दा ते पति दा, पति ते पत्नी दा प्यार जरूर है पर सिर्फ जीवन साथी ने। मां पुत संभाले, मां ते पुत्र दा प्यार है, पर याद रखो मां नाल पुत ने नहीं मरना, पुत नाल मां ने नहीं जाना। नार पतार प्यार है पर अगे निभण वाला नहीं सिर्फ इस जीवन दा है। भाई साहब कहिंदे पीर मुरीदा पिरहड़ी ओ निभ है नाले, पर जेड़ा गुरु नू प्यार करदा है परमात्मा नू प्यार करदा है वो एक अंगी प्यार नहीं। इस तन विच प्यार करांगे गुरमुखो, मरन तो बाद भी वह प्रीत साडे नाल निभेगी। इस नू थोड़ा जा होर बेनती नू सुनियो, जो मान लो आप जी ने कीर्तन सुनिया प्यार च भिज के बंदगी की। मैं एक बार कर्ज की सी, गुरु तेग बहादुर साहब समय भी वह सिख आया। गुरु साहब ने जिथे 22 मंजिया थापिया जी, गुरु अमरदास जी ने 72 मूढ़े सन जी। उस तो इलावा सतगुरां ने 4 धूने स्थापित किए ते 6 बख्शा ने। उन्हां विच एक बख्श का जिक्र मैं थोड़ा जे करना चाहना लफ्ज यही प्यार दे संबंध विच। एक भाई साहब हुए ने साडे विच, उन्हां दा नाम मापिया ने संगत रखिया सी। ਉਹ ਕਿਰਤਕਾਰ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਏ। ਸਾਡਾ ਇਤਿਹਾਸ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਫੇਰੀ ਲਾ ਕੇ ਸਮਾਨ ਵੇਚਦੇ ਸਨ, ਸ਼ਾਇਦ ਆਪ ਨੇ ਸੁਣਿਆ ਹੋਣਾ ਪਹਿਲਾਂ। ਇਹ ਗੁਰੂ ਹਰਿਰਾਇ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵੇਲੇ ਇਹ ਸਿੱਖ ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਹੋਇਆ ਭਾਈ ਭਗਤੂ, ਸ਼ਾਇਦ ਨਾਮ ਆਪ ਨੇ ਸੁਣਿਆ ਹੋਣਾ। ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਨਾਲ ਜਿਹਦਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰੇ ਦੇ ਬਾਪ ਨੇ 60 ਸਾਲ ਤੋਂ ਉਮਰ ਲੰਘ ਚੁੱਕੀ ਸੀ ਜਦੋਂ ਸੇਵਾ 'ਚ ਗਿਆ। ਬਾਬਾ ਆਦਮ ਹਿਸਟਰੀ ਦੇ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਖੀ ਚੇਤੇ ਹੋਣੀ ਹੈ, ਜਿਹਨੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਲੱਕੜਾਂ ਬਾਲ ਕੇ ਸੰਗਤ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਸਵੇਰੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਆਦਮ ਨੂੰ ਜੋ ਮੰਗੇਗਾ। ਸੰਗਤ ਦੇ ਇਕੱਠ ਵੀ ਸ਼ਰਮਾ ਗਏ ਕਿ ਮੰਗਣ ਤਾਂ ਸੰਤਾਨ ਆਇਆ ਅਤੇ ਉਮਰ ਮੇਰੀ ਦਾੜੀ ਚਿੱਟੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਬੋਲੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਨੇ ਮਹਾਰਾਜ ਸਿੱਖੀ ਦਿਓ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਘਰ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਆਇਓ। ਦੂਜੇ ਦਿਨ ਉਹਦੇ ਘਰੋਂ ਬੀਬੀ ਆਈ, ਉਹਦੀ ਪਤਨੀ। ਜਦੋਂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕੁਛ ਮੰਗੋ, ਕਹਿੰਦੀ ਸੱਚ ਇਹ ਵੇ ਅਸੀਂ ਸੇਵਾ ਕਰਨੇ ਹਾਂ ਪਰ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਦਰ ਤੋਂ ਸੰਤਾਨ ਮੰਗਣ ਆਏ ਹਾਂ। ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਦਾਤ ਦਿਓ, ਸੰਤਾਨ ਬਖਸ਼ੋ, ਪਰ ਨਾਲੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰਿਓ ਆਪਣੀ ਸਿੱਖੀ ਦੀ ਦਾਤ ਦਿਆ ਜੀ। ਮਹਾਰਾਜ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਾ ਹੋਵੇਗਾ ਉਸੇ ਦਿਨ ਹੀ ਨਾਮ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਜੀ, ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਤੁਸੀਂ ਭਗਤੂ ਰੱਖਣਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭਾਈ ਭਗਤੂ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਹਿਸਾਬ ਲਾ ਲਓ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਅੱਗੇ ਵੀ ਬੱਚੇ ਹੋਏ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਮੈਂ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਭਾਈ ਭਗਤੂ ਹੋਇਆ ਹੁਣ ਆ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦਾ ਜੀਵਨ ਆਉਣਾ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਚੱਪੜ ਚਿੜੀ ਦੇ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਵਜ਼ੀਰ ਖਾਨ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ, ਤੀਰ ਨਾਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਮਰਿਆ ਨਾ ਜੀ ਉਹ, ਚਲੋ ਫਿਲਮਾਂ ਵਾਲੇ ਤੀਰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ, ਅਸਲ 'ਚ ਭਾਈ ਫਤਿਹ ਸਿੰਘ ਨੇ, ਇਹ ਸਿੱਖ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਵਜ਼ੀਰ ਖਾਨ ਨੂੰ ਚੀਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਵਿੱਚੋਂ ਵਿੱਚ ਜੀ। ਇੰਨੀ ਕਮਾਲ ਦੀ ਉਹਨੇ ਤਲਵਾਰ ਚਲਾਈ, ਕਿਰਪਾਨ ਚਲਾਈ, ਇਸ ਗਰਦਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜਿਵੇਂ ਮੰਨ ਲਓ ਆਪਾਂ ਗਾਤਰਾ ਪਾਇਆ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਟੀਡਾ ਚੀਰ ਕੇ ਦੋ ਟੁਕੜੇ ਕਰ ਦਿੱਤੇ। ਉਹ ਭਾਈ ਫਤਿਹ ਸਿੰਘ ਭਾਈ ਭਗਤੂ ਦੀ ਔਲਾਦ ਵਿੱਚੋਂ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬਖਸ਼ਾਂ ਵਾਲੇ ਘਰ ਨੇ ਉਹ ਪੀੜ੍ਹੀ ਦਰ ਪੀੜ੍ਹੀਆਂ ਬਖਸ਼ਾਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਨੇ। ਹੁਣ ਅੱਜ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਪਟਿਆਲਾ, ਨਾਭਾ ਅਤੇ ਜੀਂਦ ਇਹਨਾਂ ਰਿਆਸਤਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਭਾਗ ਲੱਗੇ ਸਨ, ਇਹ ਕਦੀ ਪੇਟ ਖੜਕਾਉਂਦੇ ਗੁਰੂ ਹਰਿਰਾਇ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਆਏ ਸਨ। ਮੈਂ ਆਪ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂ, ਇਹ ਐਵੇਂ ਮਨੋਕਲਪਿਤ ਗੱਲਾਂ ਨਿਕੀ। ਉਹ ਭਾਈ ਭਗਤੂ ਫਿਰ ਗੁਰੂ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਹੀ ਰਿਹਾ। ਜਿਸ ਦਿਨ ਉਹਨਾਂ ਚਲਾਣਾ ਕੀਤਾ, ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਥਾਂ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਸੰਸਕਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸੰਸਕਾਰ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤਾਂ ਨੇ ਅਗਰ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾਈ
उन्हां दी चिखा नूं अगन गुरु हरराय साहिब ने दिखाई, क्या सी ये गुरु रामदास दा बेटा है। मेरी एक बेनती है, ओ भाई फेरू भाई भगतू की संगत करन करके, चलो आपां प्रचार की गल करने, मैं अज भी बंगला साहिब कहा जी जे कहो ये बैठे ने सिंह भी प्रचार की घाट थोड़ा, अगे तो 84 च एक भी सी आनंदपुर के मते विच भी दरबार साहब तो कीर्तन चले, एक मंग ये भी सी। हुण तां वेखो थां थां ते हर थां ते लाइव हो रहा ना, किन्नी जानकारी दिती जा रही है क्लिप के रूप में। गुरमुखो इकला बोलन नाल ते फोटोआं नाल प्रचार नहीं हुंदा, प्रचार आचार नाल हुंदा है। आचार मीनस आचरण, जिसका अंतर बसै निरंकार तिसकी सीख तरह संसार। गुरमुखो भाई भगतू जिथों लंघ जांदा सी कहिंदे थोड़ा समा मिलिया बंदा सिख बन जांदा सी जी, इन्ना जबरदस्त उन्हां दे उत्ते शब्द की कृपा सी गुरु बख्शिश। मैं बेनती करा भाई फेरू संगत साहिब दा नां सी, उन्हां दी संगत करके गुरु हरराय साहिब दे चरणां च आया, महाराज जी नूं ने मत्था टेकिया। इतिहास कहिंदा चरण पौल दित्ती सतगुरां ने उसे दिन ही अम्यो दृष्ट कीती, अमृत दृष्टि होई, सच्ची मुची भाई फेरू दा रोम रोम गुरु गुरु पुकारन लगा। उन्हें छड़ दिता सब कुछ, सिर बाणी लंगर दी सेवा। सतगुरु गुरु हरराय साहिब जी ने कहा जी तुसीं लंगर लाओ। मैं बेनती करा गुरु हरकृष्ण साहिब वेले गुरु तेग बहादुर साहब ने होर बख्शां दित्तियां। यह कहा जाता है कि गुरु हरराय साहब जी ने कहा सी मम खीसा कर होए तेरा, मेरा खीसा होवेगा तुहाडा हाथ होवेगा। गुरु तेग बहादुर जी दे कोल आया, इन्नी सेवा इन्हें की, महाराज जी ने कहता अज तो बाद खीसा भी तेरा ते हाथ भी तेरा। पहला क्या सी मेरा खीसा ते हाथ तेरा, हुण कहिंदे खीसा भी तेरा हाथ भी तेरा। याद रखियो खीसा उन्हूं ही दिता जांदा है, बटवा उन्हूं ही पकड़ाया जांदा है जिदे ते भरोसा होवे। खीसा भी तेरा हाथ भी तेरा। मैं अर्ज करा कि उसे भाई फेरू ने गुरु तेग बहादुर साहब तो कृपा ली, दशमेश पिता जी दे वेले, आप सब नूं पता है मसंद लवे तुसीं सारे जानदे हो कि इन्हां मसंदां ने जीवन निगर गए, वशई बन गए, नशियां विच प्रवृत्त हो गए, माड़े तो माड़ा काम कर लग पे। उसे गुरु जी ने फिर सजावां दित्तियां। उदास नहीं वैसे होना चाहिए, गुरु बड़ा समर्थक है। मैं एक दिन कहा सी धर्म अस्थान ते बैठे बंदे जदों भ्रष्ट हो जाना उदों कौमां दे पतन शुरू हो जाते हैं। फिर अर्ज सुनियो, ये वर्तारा हर थां ते वरत रहा है, ये मैं गल संकोच के नहीं करांगा, अपने सिखां विच भी है। जोड़े झाड़न वाले, भांडे मांजन वाले, झाड़ू लाण वाले, तप्पड़ झाड़न वाले आम ने, ते कुर्सियां ते कब्जे करन वाले पता नहीं कित्थे कित्थे तारां जोड़ के बैठे हुए हैं। पर गुरु बड़ा समर्थ है, याद रखो जिदन वह कला वरतान ते हुंदा ते सब कुछ ही छमा बड़ा देंदा जी, भी बंदा तू बंदा बन जा, तू बंदा बन जा। जदों ना बने, एक गुरु ग्रंथ साहिब च शब्द हुंदा कुरिए कुरिए वहिंदिआ तल गाड़ा महरेर, वेख छिट्टड़ थीम दे जाम खिसंदो पीर। इहदा अर्थ है डखना है महाराज जी दा, वो तुरन वालिया ध्यान नाल तुरी, जिस पगडंदी दे थले तू तुर रहा पैर रख के, इहदे थले चिक्कड़ दा प्रवाह है, ध्यान नाल तुरी, तुरिया जाएगा ते मंजिल मिल जाएगी। जे पैर तिलक गया 99 कदम भी साबित रह जाने, एक पैर तिलक जाए ते 99 कदमां नूं भी दाग लग जांदा है। मैं बेनती करांगा उस वक्त मसंदा नूं पकड़ लिया गया, गल चलदी भी प्रीत दी कि उन्हूं मुहब्बत कर। हजूर नूं कहा गया, महाराज ने कहा सारियां दियां लिस्टां लियाओ। जदों लिस्ट देखी सूची देखी जी, महाराज नक्के इलाके दा मियां की मौड़ दा ये भाई फेरू नहीं कदी आया, उन्हें दसवान की माया भी नहीं दिती। हजूर ने उस वक्त चिट्ठी लिख दी कि सिख होया जी भाई आलम सिंह जी नचना, शायद आप जेडे पाठ इतिहास जानते हो पता होना है। हजूर ने ओदी अगवाई च पांच सिंह भेजे, इतों तक कह दिता ओदियां
मुश्का बन के लियाओ। पुराना इतिहास ते कहिंदा उहदा दाड़े पकड़न दा जिक्र भी किया गया। ये भाई आलम सिंह उहदे डेरे चले गए, जदों गए जी उत्थे संगत कोई भांडे मांज रहा सी, कोई बाणी पढ़ रहा सी, कोई सिमरन कर रहा सी, कोई झाड़ू ला रहा है। वह जांदिया सर पुछदे ने जी ये बाबा भाई फेरू कित्थे है। उन्हां दी उम्र उदों 57 साल दी सी, अज मैं पढ़ रहा सर 57 साल की उम्र भाई फेरू जी दी उस वेले। उन्हां कहा जी वह बाहर गए आ। वह पुछदे ने करदे की ने, सेवादारा तो बंदा पुछ ही लैंदा ना भी की करदे आ। वह अगो नेत्र भर के कहिंदे ने वह एक तारा पकड़ के शब्द गाउंदे आ, नाले तुरे जांदे आ नाले शब्द गाई जांदे आ एक तारे नाल। गल कहिंदे ने एक हाथ च एक तारा ते दूजे हाथ च खड़तालां पकड़दे आ, ते संगत विच वजद विच आ के मस्त हो के सारी सारी रात कीर्तन करी जांदे आ। जदे सुनिया मन नूं लगा भी इह बंदा कपटी नहीं हो सकदा। फिर जी कहिण लगे संगत दे बर्तन मांजदे आ, तप्पड़ झाड़दे आ, हुण कित्थे ने जी। कहिण लगे इस वेले एकांत विच चले जांदे आ, जंगल च गए होणगे किते। उह उत्थे बैठ गए। उन्नी देर नूं भाई फेरू जी तुरे आउण, अकतारा वजांदे ते शब्द गाउंदे आउण। गुरमुखो जिदे अंदर वाहगुरु जी की प्रीत बन जाए उहदे लई तां प्यारिओ उठत बैठ सोवत नाम कहो नानक जन कै सदगाम। उठत बैठ तां हर हर त्याई है, मार्ग चलत हरे हर गाईए। उह नाले तुरी आउंदे नाले वाहगुरु वाहगुरु शब्द गाई आउंदे आ। महाराज जी ने जिहड़ी पत्रिका दित्ती उन्होंने पकड़ा दिती। मैं चलो साख ही लै ली, मैं आना फिर भी उस बचन देख। वो पत्रिका दिती किसी की जरूरत नहीं पई भी उन्होंने कह सके तेन बन्नन वास्ते आए। यदा मतलब सतगुरु समत पै देंदे जिहड़ा कमाई वाला है ना, उहदे लई इहो जिहा हुक्म भी दिता जाए ते कमाई सिमरन दी उहदी बोल दी है। उन्हें पत्रिका दिती, पत्रिका च लिखिया से भी उन्होंने बन के लियाओ, दाड़ा पकड़न का जिक्र पुराने इतिहास करते हैं। कहिंदे पत्रिका पढ़दिया सार रोन लग पे, एक तारा रख के रोन लग पे। नालदियां ने पूछा जी रोते क्यों हो, कहन लगे गुरु का शुकराना कर लगा, पता नहीं मैं की खता कीती है, इस जन्म च गुरु ने मुका देनी है, जे ना लिखिया हुंदा पता नहीं किन्ने कु जन्म भटकदा। नहीं तो बंदा कहिंदा इन्ने मेरे चेले मैनू किहड़ी परवाह। कहिंदे उस वक्त कहन लगे तुसीं गुरु का हुक्म मन्नो, इस भी फड़ के लियाना है, रस्सा पा के लियाना है। सिखां दी जरूरत ना पई उहनूं बन्नन दी। तुरदिआं कहिंदे ने मेरी बात मन्नो, तुसीं गुरु का हुक्म तुहानूं कहा इस तरह करो, मैनू कहा मैं इस तरह मन्ना। सच्ची मुची कहिंदे दोनों हाथां नाल दाड़ा पकड़ के तुरे हो। जदों आनंदपुर साहब दे नेड़े गए सिखां ने उहनां दीआं बाहां पिछे बन लईआं। मैं पहलां इक वारी सुनाया सी भी संगत च बैठिआं, अज पुरातन ग्रंथ पढ़ रहे सां गुरु कीआं साखियां। कहिंदे तीजे पैर महाराज अपने जिथे अस्थान सी उत्थे सन, ते इहनूं भाई फेरू नूं बन के उत्थे लै गए, क्योंकि उदों महाराज ने कहा बन के लिआउणा। ते सतगुरु जी उस वक्त अपने सीस च कंघा कर रहे सन जी, कंघा कर रहे सन, दस्तार छोटी कोल सी, सीधे लै गए घर, क्योंकि उहनां दे मन सी। महाराज ने कहा भी आउंदिआं सार तुसीं पेश करो। जदों महाराज जी ने देखिया जी हाथ बजे, हजूर ने कहा हाथ खोल दिओ। 57 साल की उम्र हाथ खोले ते दोनों हाथों नाल अपनी दाढ़ी कुट के पकड़ ली बाबे फेरू ने। महाराज पुछदे तेरी दशा की, दूजे पासे मुंशी नूं पुछदे इन्हां कदी दसवंधी भेटा दित्ती। इतिहास कहिंदा वहीं खाते फोले किते ना नहीं। गुरमुखो बस बाबा फेरू प्यार विच रो रहा सी। गुरु गोबिंद सिंह इस तरह केस कर रहे सन, वेख्या इक्को दम सीस उत्ते रख के बस्तर सतगुरां ने अपने सीस। मैं अर्ज की कोल बस्तर सी सतगुरु, केस की शब्द वरत लो थोड़ा, वैसे तो उत्ते दस्तार दिखे, लेख के रख के इक्को दम अगे गए। फेरू जी दे हथां तो दाड़ा छड़ा के कुट के सीने ना ला के कहन लगे इन्हां दे कागज बंद कर दिओ, इहदी सेवा तां साडे सीने विच पहुंचदी रही है।
उत्थे भाई फेरू ने जेड़े प्यार संबंधी शब्द कह मैं वो आप ना सांझे कर लगा। सतगुरु त्रुठे उन्होंने उन्हें मंगया नहीं, एक तो कंगा दे दिता जिदे विच एक कंगा पीर बुद्धू शाह नूं दिता सी पौंटा साहब, एक कंगा भाई फेरू नूं दिता, कंगा दे दिता विच केस ते गुरमुखो अपनी दस्तार बुला के अद्धी दस्तार पाड़ के उहदे सिर ते बन्ह दित्ती। उस पिछों जिन्ने महंत हुंदे रहे आ उह जदों भी कोई उस गद्दी नाल शब्द वरता उह डेरे की सेवा करदा सी, उस मत पग नूं उस दस्तार नूं अपने मत्थे ते ला के सेवा निभाउंदा हुंदा सी। उत्थे फिर उहने प्रेम च भेज के शब्द किया, उह कविता करदे हुंदे सन। गुरु गोबिंद सिंह वल मुख करके कहिंदे ने साडे सज्जना जी सानू तेरी मणी, ये उन्हां दी रचना है। हे साडे सज्जना किसे दा कोई किसे दा कोई सच्ची ए वे साडा ते तू ए, जे लंगर चला देंगा ता भी साडा, जे दाणा हाथ च पकड़ा देंगा ता भी साडा, ते जे साडियां पिछे बाहां रस्से नाल बन देंगा ता भी साडा, क्योंकि असी तेरे घर तो बिना किसी होर दर ते जाना ही नहीं। ऐसी प्यार करो मना साडे सज्जना जी सानू तेरी मणी, निमाणिया दा तू मान सदावे साडी पी तांग तनी, तैं जे सानू होर ना कोई। पंजाबी समझ नहीं आ जी, ये लेंदी है साडे सज्जना जी सानू तेरी मणी, निमाणिया दा तू मान सदावे साडी पी तांग तनी। सुनिया तुसी निमाणिया दे मान को ते साडी भी तांग, साडा केड़ा तेरे तो बिना खाए। साडी पी तांग तनी तैं जिहा सानू होर ना कोई, तेरे वर्गा होर कोई नहीं। असी ढूंढी बनी बनी असी जंगल दा तिनका तिनका ढूंढ लिया गुरु नानक साहब जी, तेरे घर तो बिना सानू कोई नहीं लभ्या जिन्हों दिलों मुहब्बत करिए। असी ढूंढी बनी बनी फेरू जान सज्जन तो वारी, वारी ता भली बनी। फिर सुनियो वारी, ए वारी दा एक अर्थ है कुर्बान जाना। फेरू जान सज्जन तो वारी, वारी ता भली बनी, दूजी वारी दा अर्थ है मनुखा जन्म दी वारी। कहिंदे आ वारी ता सफल हो गई जे सज्जन तो वार नहीं चले गए। हुण अगली बेनती सुनियो, वह प्रेम की अवस्था च कहिंदे इत्थों तक चले गए। चोला छड्डन वेले वह अक्सर गुरु साहब नूं याद करके कहिंदे सन, माए नहीं माए मेरिया कौन कत्ते हुण पूणिया। मैं फिर अर्ज करांगा ये जेड़े 52 कवि गुरु गोबिंद सिंह जी दे होए ने इन्हां चो भाई फेरू कवि है। उंज वैसे मेरे मन च कई वारी आउंदा समां नहीं अपने कोल जी, मैं होमे च नहीं कहिंदा, जिन्ना खजाना गुरमत दा उन्हां कवियां दा है ना, 52 दे तां सानू सानू मैं अपनी गल करना तरतीब अनुसार ना ही नहीं पता 52 कवि किहड़े ने, 35 लिखारी किहड़े ने, उलथाकार किहड़े ने। वह प्रेम च भिज के कहिंदा सी मेरी ये माए हुण मेरे तो दुनिया का नहीं कम हुंदा कोई, हुण सज्जन नहीं अंदरों इहो जी तांग पा लईए, माए नहीं माए मेरिया कौन कत्ते हुण पूणिया, सुध बिसरी मेरी मत बवरानी, मैं प्रीतम प्रेम च नूणी हाँ, न्यू लगा लग टुटदा नाही सहबाजो गल्लां ऊणियां। अगे कहिंदे ने फेरू ज्यौंदियां न्यो विसरै नाही मोया पी दूनी चौणियां। गुरमुखो मेरी फिर बेनती सुनियो, बड़ा सौखा तरीका है, कोई ज्यादा पुठे टिड्डे लटकन की लोड़ नहीं। गुरु तेग बहादुर साहब कहते सिर्फ दो काम कर सवेर तो, गुरु का कीर्तन सुनिया कर रचना नाल गाया कर। मेरी फिर बेनती, मान लो असी अज जो मर्जी कहे जो शरीर नाल जुड़े हैं ना, असी किसी कोल जाने सानू बड़े मिलते हैं, कोई बचन दियो जी इस ना थले पखंड भी बड़ा चलता है, तो जे गुरु तेग बहादुर साहब कहते मेरी सीधी गल मानो बंदिया, यही बचन कमाला है कि मैं अगले पुरब तक सतगुरु इन्नी दात झोली च पाओ, अगले शहीदी दिहाड़े तक मैं नेम नाल तुहाडी बाणी पढ़न लग पावां ते कन्नां नाल तेरा कीर्तन सुन लग पावां, यही बचन कमा लीए। प्रैक्टिस करांगे तां इहनां रे मन राम स्यों कर प्रीत, सरवण गोबिंद गुण सनो अर गाओ रसना गीत, रे मन ऐसी खरस्यो प्रीत कर जैसी चात्रक में, इस तरह प्यार कर जिवें पपिया स्वांती बूंद तो नहीं बिना रह सकदा,
ਉਹ ਤੂੰ ਕਾਹਦਾ ਸਿੱਖ ਹੈ ਜੇ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠ ਕੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਨਿਤਨੇ ਵੀ ਨਾ ਕਰੇ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਚੌਂਕ 'ਚ ਬਹਿਸਾਂ ਕਰੀ ਜਾ ਮੈਂ ਸਿੱਖ ਹੁੰਦਾ ਸਿੱਖ ਤਾਂ ਉਹ ਵੇ ਜਿਹੜਾ ਚਾਤਰਕ ਦੀ ਬਿਨਾਂ ਚਾਤਰਕ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਵਾਂਤੀ ਬੂੰਦ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਮੇਰੀ ਫਿਰ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰੇਮਨ ਰਾਮ ਸਿਉਂ ਕਰ ਪ੍ਰੀਤ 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 ਗੁਰੀਆ ਮੋਹਨ ਲਾਲਨਾ ਪ੍ਰੀਤਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰੀਤ ਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਗੁਰਮੁਖੋ ਦੁਨੀਆਂ ਦੀ ਹਰ ਪ੍ਰੀਤ ਦਾ ਅੰਤ ਰੋਣ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਰੱਬ ਦੀ ਪ੍ਰੀਤ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਰੋਣ ਤੋਂ ਹੁੰਦੀ ਇਹਦੀ ਸਮਾਪਤੀ ਆਨੰਦ ਤੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਫਿਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸੁਣਿਓ ਮੈਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਵਰਤਣ ਲੱਗਾ ਰਿਪੀਟ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਦੁਨੀਆਂ ਦੀ ਪ੍ਰੀਤ ਮੁਸਕਰਾਹਟ ਤੋਂ ਹਾਸੇ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਘਰ ਬੱਚਾ ਜਨਮ ਲੈਂਦਾ ਵਧਾਈਆਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ ਆਪਸ 'ਚ ਮਿਲਣੇ ਆ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਬਣਦਾ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਬੰਦਾ ਇਸ ਪਿਆਰ ਦਾ ਅੰਤ ਰੋਣਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੰਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੋ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਨੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਚਲੀ ਜਾਣਾ ਹੈ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਬਿਰਹਾ ਤੋਂ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵਿਛੋੜੇ ਤੋਂ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਮਿਲਾਪ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਫਿਰ ਰੋਣਾ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦਾ ਬੰਦਾ ਆਨੰਦ ਵੀ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਹੁਣ ਇਸ ਪ੍ਰੀਤ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਿਵੇਂ ਪੈਦਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੱਚੀ ਹੈ ਪ੍ਰੀਤ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਮਿਲ ਜਾਏ ਪਿਆਰ ਪੈਦਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਹੁਣ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਇਹ ਤਾਂ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਰੇ ਮਨ ਰਾਮ ਸਿਉਂ ਕਰ ਪ੍ਰੀਤ ਅਤੇ ਨਾਲ ਇਹ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਪ੍ਰੀਤ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਇਹ ਕਰੀ ਸਰਵਣ ਗੋਬਿੰਦ ਗੁਣ ਸੁਣੋ ਔਰ ਗਾਓ ਰਸਨਾ ਗੀਤ ਮਹਾਰਾਜ ਇਹ ਰਸਨਾ ਗੀਤ ਗੋਬਿੰਦ ਗੁਣ ਸੁਣੋ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਇੱਕ ਅਗਲਾ ਸਟੈਪ ਅੱਗੇ ਤੁਰ ਕਰ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਜਾਇਆ ਕਰ ਸੰਗਤ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਯਾਰ ਵੇ ਪ੍ਰਹੱਬੇ ਸਖੀਆਂ ਮੂੰਹ ਕਹੀ ਨਾ ਜਈਆ ਯਾਰ ਵੇ ਇੱਕ ਡੂੰ ਇੱਕ ਚਾੜੇ ਹੂੰ ਕਿਸ ਚ ਤੇਹੀਆ ਇੱਕ ਡੂੰ ਇੱਕ ਚਾੜੇ ਅਨਕ ਪਿਆਰੇ ਨਿਤ ਕਰਦੇ ਭੋਗ ਬਿਲਾਸਾ ਤਿਨਾਂ ਦੇਖ ਮਨ ਚਾਓ ਉਠਾਂਦਾ ਹੋਂ ਕਦ ਪਾਈ ਗੁਣਤਾਸਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਕਰ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਸੰਗਤ ਵੀ ਜਾਇਆ ਕਰ ਸਿਮਰ ਮਾਧੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੂੰ ਮਾਧੋ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰ ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਵੇਗਾ ਹੋ ਹੈ ਪਤਤ ਪੁਨੀਤ ਸੰਗਤ ਪਾਪੀਆਂ ਨੂੰ ਪਵਿੱਤਰ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਫਿਰ ਅਰਸ਼ਨਿਕ ਆਪਾਂ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਲਿਆ ਹੈ ਨਾ ਸੰਗਤ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਅੱਜ ਵੀ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਕਿ ਹੁਣ ਜਿਉਂ ਜਿਉਂ ਅਸੀਂ ਵਿਚਰਨੇ ਹਾਂ ਨਾ ਜੀ ਬਾਹਰਲੇ ਮੁਲਕਾਂ 'ਚ ਕਈ ਮੁਲਕ ਐਸੇ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਅਮੈਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਥਾਵਾਂ 'ਤੇ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਪੁਰਾਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜਾ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਅਗਲੀ ਪੀੜ੍ਹੀ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਬਹਿਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਕਨੇਡਾ 'ਚ ਹੈ ਜੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੋਂ ਸਾਰਾ ਨੌਜਵਾਨ ਇੱਥੋਂ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਵੀ ਉਹ ਸੰਗਤ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਏ ਆ ਪਰ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਖਿਮਾ ਕਰਦੇ ਆ ਜਿਵੇਂ ਜਦੋਂ ਬੰਗਲਾ ਸਾਹਿਬ ਗਿਆ ਨਾ ਜੀ ਇਹ ਬੈਠੇ ਨੇ ਭਾਈ ਅਮਨਦੀਪ ਸਿੰਘ ਬੈਠਾ ਭਾਈ ਮੈਂ ਵੇਖ ਕੇ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਦੋ ਤਿੰਨ ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਆਇਆ ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਟੀ ਵੀ ਘਰ ਘਰ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਹੈ ਸਾਡੀ ਸੰਗਤ ਵੀ ਸਕਰੀਨ ਦੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਦੀ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ ਅੱਜ ਫਲਾਣਾ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਆਇਆ ਉਹ ਬੋਲ ਕੇ ਗਿਆ ਅੱਜ ਤੂੰ ਕਥਾ ਸੁਣੀ ਫਲਾਣੇ ਨੇ ਆਹ ਬੋਲਿਆ ਉਹਨੇ ਗੁਰਮੁਖੋ ਜਿਹੜੀ ਅੰਦਰ ਨੂੰ ਚਨੂਣਾ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਆਉਣਾ ਸਕਰੀਨ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਠੀਕ ਹੈ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗੇ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ ਵੱਧ ਜੂਗੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਮੈਂ ਬੋਲ ਗਿਆ ਉਹ ਦੂਜਾ ਬੋਲ ਗਿਆ ਜਾਣਕਾਰੀ ਵਧੀ ਜਾਏਗੀ ਪਰ ਰੂਹਾਨੀ ਖੇੜਾ ਤਾਂ ਆਉਣਾ ਜੇ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਆਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਮਾਧੋ ਜੀ ਸਤ ਸੰਗਤ ਮਿਲੇ ਸੋ ਤਰਿਆ ਕਿਹਾ ਕਰ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਸਿਮਰ ਮਾਧੋ ਹੋ ਹੈ ਪਤਤ ਪੁਨੀਤ ਮੇਰੇ ਮਾਧੋ ਜੀ ਸਤ ਸੰਗਤ ਮਿਲੇ ਸੋ ਤਰਿਆ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਪਰਮ ਪਦ ਪਾਇਆ ਸੂਕੇ ਕਾਸ਼ਟ ਹਰਿਆ ਮੈਂ ਖਿਮਾ ਕਰਿਓ ਅਸੀਂ ਵੀ ਕਰਨੇ ਹਾਂ ਟੀ ਵੀ 'ਤੇ ਰੋਜ਼ ਕਥਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਦੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ ਵੀ ਟੀ ਵੀ ਸੁਣਦਿਆਂ ਸੁਣਦਿਆਂ ਮਨ ਖਰੇ ਹੋ ਗਏ ਉਹ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਗਿਆ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੇ ਸਰੀਰ 'ਤੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਕਿਰਪਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਨੇੜੇ ਬੈਠੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪਲਟ ਜਾਣੀ ਤਾਂ ਹੀ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਤੁਮ ਚੰਦਨ ਹਮ ਇਰੰਡ ਵਾਪਰੇ ਸੰਗ ਤੁਮਾਰੇ ਬਾਸਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਫਿਰ ਬੇਨਤੀ ਮੈਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵੀ ਲਾਈਵ ਨਹੀਂ ਫਾਇਦਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਸੰਗਤ ਉੱਠਦੀ ਹੁਣ ਚੰਦਨ ਦੇ ਗੁਣ ਮੈਂ ਟੀ ਵੀ 'ਚ ਦੱਸੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਚੰਦਨ ਦਾ ਆਹ ਗੁਣ ਚੰਦਨ ਦਾ ਆਹ ਗੁਣ ਗੁਰਮੁਖ ਦਾ ਆਹ ਗੁਣ ਟੀ ਵੀ 'ਚ ਤਾਂ ਗੁਣ ਦੱਸੇ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਜਦੋਂ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਕਿਸੇ ਗੁਰਮੁਖ ਦੀ ਸੰਗਤ ਹੋਵੇਗੀ ਸੁਗੰਧੀ ਉਦੋਂ ਹੀ ਆਉਣੀ ਹੈ ਤੁਮ ਚੰਦਨ ਖਮ ਇਰੰਡ ਵਾਪਰੇ ਸੰਗ ਤੁਮਾਰੇ ਬਾਸਾ ਨੀਚ ਰੂਕ ਤੇ ਊਚ ਪਏ ਹੈ ਗੰਧ ਸੁਗੰਧ ਨਿਵਾਸਾ ਮਾਧੋ ਸਤ ਸੰਗਤ ਸ਼ਰਨ ਤੁਮਾਰੀ ਹਮ ਔਗਣ ਤੂੰ ਉਪਕਾਰੀ ਕਰ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਸਿਮਰ ਮਾਧੋ ਹੋ ਹੈ ਪਤਤ
पुनीत पवित्र हो जाएगा। महाराज शब्द वर्त रहे काल बयाल ज्यों परे वो डोले। ये सुनियो ध्यान नाल गल, वाहगुरु जी नूं प्यार कर सिखा, कन्ना नाल सुन ते जबान नाल बोल, संगत कर पापियां नूं पवित्र कर दी संगत। अगे जी नहीं नहीं एवें कही जी, गुरु साहब कहिंदे पिछे झाती मार, तेरे पिछे कौन आ रहा। काल, काल दा अर्थ मौत, बयाल दा अर्थ है दरिंदा। वैसे सप करदे हो जी बयाल दा अर्थ ना दरिंदा, जिहड़ा पाण दिंदा है, जिहड़ा मूंह खोल के साबत बंदे, साबत बंदे नूं खा जांदा है। काल बयाल ज्यों परियो डोले, मुख पसारा मीत, ओ मेरे मित्र झाती मार के देख, मौत मूंह खोल के बैठी आ, पता नहीं अर शाम भी तेरे ते आनी है कि नहीं, मौत ने तेनू अपने मुंह विच पा लेना। फिर अर सुनियो गुरु नानक साहब का वचन, मम सर मुवे अजराइल गिरफ्त है, दिल खेच ना दानी, दुनिया मुकामे फानी, तहकीक दिल दानी, ये दुनिया नाशवंत है, तहकीकात तू प्रचोल कर ले, सारे धर्म ग्रंथ पढ़ ले। गुरु नानक साहब कहते बिनस जाना, दुनिया मुकामे फानी, तहकीक दिलदानी। अगे मम सर मेरा सिर, मुवे का लफ्ज जी अर्थ है जी वाल, मैं लफ्ज वरतांगा जूड़ा केश। मम सर मुवे अजराइल गिरफ्त है, मेरे सिर दे जूड़े नू मौत ने पकड़िया है। दिल खिच ना दानी, दिला तेनू पता नहीं लगता कदों इन्हें खिंच लेना। काल बयाल मौत ने मूह खोलिया, क्याल काल बयाल ज्यों परियो डोले, मुख पसारे मीत, मूह खुले। आज काल फुन तोहे ग्रस है, ये जरा मूह खोल के मौत तेरे पिछे थची मुची। गुरमुखो जिथे भी जाते हुए शिकारी नाल तुरिया तो जाता मौत। गुरु साहब ने फरमाया काल आखेरी फिरे बदक ज्यों, मौत शिकारी की तरह। जे मान लो अजकल चलता पे ना बड़ा घर की रेकी करते, पिछे पिछे तुरद जिथे मौका वजे नूं मार देंगे। सच्ची मुची जिदन दे जम्मे आ, मौत उदन की पिछे पिछे तुरी फिर दी है। जिथे आखिरी पड़ा उन्होंने सानू ग्रस लेना है। आज काल फुन त्रोए ग्रस है, आज काल फुन तोए ग्रस है, समझ रखो चीत। इनू चेत च चेते रखी, इस काल बयाल ने तेनू खाना है। अगे गुरु साहब जी फिर महाराज की करिए, कह लगे कह नानक धन। गुरु तेग बहादुर साहब कह रहे मेरी गल मान, कह नानक राम भज लै, वाहगुरु नू सिमर लै, रे मन राम स्यों कर प्रीत। कह नानक राम भज लै, जात अवसर बीत, ए समा तेरे तो लंघदा पई, तू खरीदा नाम जप। मैं आप नू बेनती करा जी, जे कोई पूछे ना प्रीत दसो जी, मैं तो ही कहांगा चांदनी चौंक नू पुछ लो प्रीत की है। यही होंगे ना किसी की जिंद कट दौ। साडा इतिहास तो कहता है गुरु का सिख चीर दिता, भाई मती सरदास एक खब्बे एक सज्जे टुकड़े डिग पे, पर टुकड़िया विच्चों भी गुरु के शब्द की आवाज़ पी होंगी सी, जपजी साहब की आवाज़ आ रही है। मेरी बेनती है भाई जे आप दिन मनाने ना चंगी गल, लंगर छको आओ बवो, पर अपना प्रैक्टिकल आप कर रहे हैं। सीधी गल की मैं आप सतगुरु की बाणी रोज पढ़ रहा, जिन्ना सज्जना ने कदी भी पाठ नहीं किया, एक प्रण करो गुरु तेग बहादुर साहब, तुसी तलवार सिर दे उत्ते सी, लिश्क दी तलवार, तुसी फिर भी जप पढ़ रहे सी, किन्ना भय है। सानू तो रब ने सुख दिता, किहड़ी तलवार लटकदी है, सवेरे उठ के जपजी साहब ही शुरू कर ली। जिन्हें कदी पाठ नहीं किया पाठ करिए, यह शब्द नहीं सानू गुरु तक लैके जाना है। इनिया को बेनतियां प्रवान करो, समा मैं तुहाडा काफ़ी ज़्यादा लै गया, आओ थोड़ा जहा नाम जप लीए जी, करो कृपा सारे कोई रसना वीर भी वांझी ना रखे, क्योंकि दास ने कथा तो बाद फिर चले जाने, सवेरे आपनू पता है हाजरी भरनी है गुरद्वारा बंगला साहब। कृपा करो सारे जी गुरु तेग बहादुर साहब के चरणों का ध्यान टिकाओ, उस प्रभु नू प्यार करते हुए उच्चारण करो जी, सतनाम वाहे गुरु, सतनाम वाहे गुरु।
सारे सिंगो तुसी भी सतनाम वाहे गुरु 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 सारे कृपा करो सतनाम वाहे गुरु सतनाम वाहे गुरु सतनाम वाहे गुरु सतनाम वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु सारे कृपा करो वाहे गुरु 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 वाहे गुरु
वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु सतगुरु गुरु ग्रंथ साहिब सच्चे पातशाह जी।